फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं 22 आरपीएम का जो ये गियर मोटर है, इसको 240 आरपीएम में बनाने वाला है। वो भी गियर मोटर देखो भाई किस तरह से इसे मॉडिफाई किया जा रहा है। इसे जो पूरा खोल के गियर पार्ट जो है अभी तरह से निकाल लिया गया है। अब देखो भाई फिर से इस पर गियर का जो सेटिंग बैठाया जा रहा है, देख सकते हो भाई। एक गियर, दूसरा गियर, और ये फाइनल में जो गियर होता है उसे लॉक कर दे रहा है भाई यहाँ पे। इसके ऊपर से भी 2 पार्ट्स और लगाया है भाई, इसका नाम तो पता नहीं, बस देखते रहो भाई। गियर ये दोस्तों ये भी देखो अभी से स्क्रू से टाइट किया जा रहा है। अभी गाइस इसमें देखो भाई, इसमें पावर देखो भाई कितना हो गया, 240 आरपीएम का। ये काफ़ी पावरफुल गियर मोटर बना है। वीडियो पसंद है तो